الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق يا رسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله مفتو محترم حضرت علامہ مولانا خلیل الرحمن صاحب قبلا چشتی دامت برکات ملالیہ ناظم اعلیٰ جماعت اہل سنت پاکستان کراچی فاضل نوجوان حضرت علامہ مولانا مفتی محمد آصف صاحب عبداللہ قادری دامت برکات ملالیہ مفتو محترم فاضل جلیل فاضل نوجوان حضرت اللہ مولانا مفتی عطا اللہ صاحب نئی دامت برکات ملالی مفت محترم حضرت اللہ مولانا محمد یونس صاحب شاکر دامت برکات ملالی لائق ست تکریم حضرات علماء کرام مہمانان گرامی حاضرین مجلس مجھ سے قبل امام اہل سنت فاضل بریلوی رضی اللہ عنہ پر گفتگو فرما رہے تھے حضرت علامہ مولانا محمد آصف صاحب دامت برکات ملالیہ نہایت ناصحانہ انداز اور فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ کی عملی زندگی کے کچھ نمونے پیش کیے اور ہم سے شکوہ بھی کیا کہ ہم اس ڈگر پہ نہیں چل رہے اور ان کی اطاعت نہیں کر رہے. وجہ طور پر یہ بات صحیح کہ ہم فاضل بریلوی کو اپنا امام تو مانتے ہیں لیکن عمل میں ہمارا دامن بالکل ہی خالی. میں آپ کے سامنے بہت زیادہ طویل تقریر نہیں کروں گا, اس لیے میں کرسی پر بیٹھا نہیں کہ کہیں کرسی پر بیٹھ گیا کوئی لمبی گفتگو نہ ہو جائے. میرے بعد کے جو حضرات ہیں ان کی تقریر میں کسی قسم کا کوئی سقم نہ ہو, اور میں بہت طویل تقریر کرنے کے اب لائق بھی نہیں رہا. میں صرف حصول برکت کے لیے اس محفل میں شرکت کرتا ہوں اور اپنی بساط کے مطابق کچھ بیان بھی کر دیتا ہوں. ماشاءاللہ ہمارے آج کے مہمان گرامی حضرت اللہ مولانا شوکت علی صاحب سے عالوی دامت برکات ملالیہ تشریف لے آئے ہیں. نعروں سے استقبال کیجئے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیض رضا, فیض رضا,
माशाल्लाह अहलन वसालन मरहम, तशरीफ लाइए। कबल इसके कि मैं कोई गुफ्तगू करूं, मैंने जो आयत मुकद्दसा तिलावत की उसके तहत तो कुछ भी अर्ज नहीं करूंगा, लेकिन महज हुसूल बरकत के लिए मैंने ये आयत करीमा पढ़ी। और आज जहन में ये रहे कि असल तकरीर फाजिल जलील मुनाजर इस्लाम हजरत अल्लाह मौलाना शौकत अली साहब क़िबला सियालवी दामत बरकातुहुल आलिया की हो, और मैंने तकरीरें चंद सुनी, नहायत पुर मग़्ज़, बेहतरीन अंदाज, लोगों के दिलों में उतरने वाला, उस पर आप खिताब फरमाएं। मैं चंद गोशे अर्ज करता हूं कि आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह 1272 में पैदा, 10 शव्वाल मोहल्ला जसोली बरेली शरीफ, और सन 1272 सन ईस्वी के एतबार से 1856 आपकी विलादत। ये ऐसा पूर्व आशिद दौर था कि अंग्रेज हिंदुस्तान पर मुसल्लत हो गया था, और उसके बाद फाजिल बरेलवी के पैदाइश के सिर्फ एक साल के बाद जहादे आजादी लड़ी गई, जिसको लोग उमन जंगे आजादी कहते, जहाद कहने में घबराते। इस्माइल देहलवी सैयद अहमद का, सैयद अहमद राय बरेली, जो अंग्रेजों के ईमान पर जिसने सिखों से बकौल उनके जहाद किया, वो तो जहाद आजादी। और अल्लामा फजल खैराबादी रहमतुल्लाह ताला जब जहाद आजादी लड़ी और जहाद का फतवा दिया, तकरीबन 100 उलमा के उस पर दस्तखत, तो 100 उलमा के दस्तखत होने के बावजूद लोग उसको जंग आजादी कहते, हम उसे जहाद आजादी कहते, और अंग्रेजों के ईमान पर जो लड़ाई हो रही थी उसका नाम उन्होंने जहाद आजादी रखा। ये फर्क आप मलहूज रखो। जब अंग्रेज ने अपने पंजे गाड़ लिए, जंग आजादी जहाद आजादी का सिलसिला शुरू हुआ, फरन लाइन के जितने उलमा हैं वो या तो कत्ल कर दिए गए, किसी को फांसी दी गई, और जो बचे उन्हें जजायर अंडीमान काला पानी दरियाए शोर वहां उन्हें भेज दिया गया। कई हजरात वहीं जांबहक हुए, खुद अल्लामा फजल खैराबादी का इंतकाल भी इसी सफर के महीने में जजायर अंडीमान में हुआ। यह भी पता नहीं लगा मोतबर तरीके से कि उनका मजार वहां बना हुआ है या नहीं। कई हमने हिंदुस्तान के अहबाब से कहा कि जजायर अंडीमान जाकर इसकी खबर ली जाए कि अल्लामा फजल खैराबादी का मजार कहां, ताकि उसको दोबारा बनाया जाए। उसकी आराइश एक बहुत बड़ा हीरो है जंग आजादी का, ये तकरीबन रंगून के साहिल के करीब पड़ता है कहीं, जिसको काला पानी और दरियाए शोर कहते। अब खुदा का निजाम देखिए, एक बहुत बड़ी उलमा की खेत खत्म हो गई। अल्लाह तबारक व ताला ने जहाद आजादी से एक साल पहले हिंदुस्तान की सरजमीन पर फाजिल बरेलवी को पैदा फरमाया, ताकि आने वाले दौर की निगरानी करें और आने वाले दौर को फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला उस दौर का मुकाबला करें। हम कहते हैं आला हजरत फाजिल बरेलवी को मुजद्दिद नियत माजिया, मुजद्दिद नियत हाजरा, मुजद्दिद नियत मुस्तकबला, ये तीनों सदियां आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला ले। अब गौर फरमाइए कि अल्लाह तबारक व ताला ने
इमाम अहले सुन्नत का इंतखाब किया और सिर्फ 13 बरस 10 माह की उम्र में तमाम उलूम से फरागत हासिल कर ली और पहला फतवा भी तहरीर फरमा दिया। 13 बरस 10 माह की उम्र में हुरमत रजात पर फतवा तहरीर फरमा अपने वालिद को दिखाया तो वालिद गिरामी ने फतवे को देखा तो देखने के बाद उसी दिन अपनी मसनद पर इमाम अहले सुन्नत को बिठा दिया, अहमद रजा आज से फतवा नबी से तुम करो। मगर वालिद गिरामी भी निगरानी करते थे और आपके जद्दे अमजद हजरत अल्लाह मौलान रजा अली खान साहब रहमतुल्लाह अलैह वो भी निगरानी किया करते थे। तकरीबन 8 बरस तक निगरानी की, फिर उसके बाद कह दिया अहमद रजा अब तुम्हें हमें दिखाने की जरूरत नहीं, गोया इस मैदान इतने मन गए, इतने तजुर्बेकार हो गए, अब अपने दस्तखत से फतवा जारी कर दिया करो। यहां से आला हजरत फाजिल बरेलवी की जिंदगी का आगाज होता है। लीजिए आज मैं आपके सामने सिर्फ आला हजरत का एक पहलू यकीन महकम उस मर्द खुदा में कैसा था, अल्लाह तबारक व ताला और उसके रसूल पर भरोसा कैसा करते, मैं चंद मिनट में इसका तस्करा करता हूं और ये पैगाम आपको देता कि यकीन की किस मंजिल में फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह उनके मलफूजात और उनकी किताबों से चंद बातें मैं आपकी खिदमत में रखता हूं। और फरमाइए एक मरतबे बरेली शरीफ में ताउन का मर्ज फैला, ये एक बीमारी है जिसके मुतालिक फाजिल बरेलवी का निहायत दलाल और बराहिन से एक रिसाला भी मौजूद है। जहां ये बीमारी हो वहां से कोई भागे नहीं, बाहर का आदमी कोई ताउन वाले शहर में आए नहीं, ऐन उस बीमारी के वक्त में जब बरेली शरीफ में यह बीमारी आम थी तो फाजिल बरेलवी की तबीयत खराब हो गई, मुंह नहीं खुल रहा था, सूजन आ गई। तकरीबन सारे हजरात ये कहने लगे मौलाना को ताउन हो गया है, हकीमों को दिखा रहे, डॉक्टरों को दिखा रहे। फाजिल बरेली फरमाते मैं उनको कैसे समझाता कि मैंने तो बुखारी शरीफ किताबुत्तिब में एक हदीस है आप भी पढ़िए और ईमान ताजा कीजिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया किसी मरीज को देखकर यह दुआ पढ़ ली जाए तो उस दुआ का पढ़ने वाला उस मरज से हमेशा के लिए महफूज रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफानी मिम्मा बतला कभी वफद्दलनी अला कसीरिन मिम्मन खलक़ तफ़दीला, ये दुआ पढ़ ले उस मरज में मुब्तला नहीं होगा। फरमा मैं उनको कैसे समझाऊं कि मैंने तो ताउन वाले को देखकर यह दुआ पढ़ ली है तो मुझे ताउन कैसे लगेगा, यह बीमारी तो आ ही नहीं सकती मेरे करीब। सब ये कहते थे मौलाना को यह बीमारी लग गई। फाजिल बरेलवी फरमाते हैं किसी ने शायद ख्वाब में या कान में किसी की आवाज
मिसवाक कीजिए। मैं उठा और मैंने खूब मिसवाक की। मिसवाक करने के बाद एक कुल्ली खून की निकली और उसके बाद मैं बिल्कुल ठीक हो गया। अब लोगों को पता लगा कि आला हजरत फाजले बरेलवी को ताउन नहीं था। क्यों नहीं हुआ? कि मैंने वो दुआ पढ़ ली थी जो नबी पाक सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने किसी मरीज को देखकर पढ़ने के लिए फरमाया। वो बीमारी मुझ पर कैसे आ सकती थी? ये यकीन महकम। एक दूसरा मौका देखिए, मलफूजात। गर्मी का जमाना था, उमूमन पुरानी किताबें अरबी बहुत ही बारीक होती, बड़ी दिक्कत होती पढ़ने में। अब तो बहुत जली हरूफ में छपने लग गई, कंप्यूटराइज निजाम जब आया। पुरानी आप आलमगीरी शामी सब देखें, बहुत बारीक लिखाई। फरमा काम ज्यादा था, कुतुब दीनी बहुत ज्यादा करनी पड़ी, कुछ मसाइल ऐसे आए। उसके बाद क्या हुआ कि मैं एक मरतबे नहाने के लिए बैठ, और मैंने सर पर जब पानी डाला, ऐसा लगा कि कोई कतरा इधर दिमाग से आया और आने के बाद आंख के करीब इधर इधर की तरफ रुक गया। मैंने अतीबा से मशवरा किया, उन्होंने कहा यह काला पानी है, आप कुतुबदीनी छोड़ दें, फतवा नवीसी छोड़ दें, वरना यह पानी जब आंख में उतर आए तो इसका कोई इलाज नहीं होता और आंख अंधी हो जाती। मैं तो चंद मिनट के लिए भी किताबें नहीं छोड़ सकता, तहकीक और तालीफ का काम था फाजले बरेलवी का। किस तरह? फरमाते मैं किसी सफर में था, एक शख्स मुझे नजर आया कि जिसके आंख में काला पानी उतरा हुआ था, तो मैंने उसे देखकर यह दुआ पढ़ ली जो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने तालीम फरमाई। फरमा कि अल्लाह का करम है, उसके महबूब का सदका, यह काला पानी आंख के बिल्कुल पूरी जिंदगी यहां लगा रहा, यही कायम रहा और आंख में नहीं उतरा। ये देखा आपने यकीन, यकीन महकम की बरकत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह। इसलिए मैं एक मुख्तलिफ उनवान से आपके सामने खड़ा हो गया कुछ कहने के लिए। ये दो बातें आपने समाप्त फरमाई, इसी के साथ ये भी फरमा दिया मलफूजात में, तीन अमराज ऐसे जिन्हें देखकर ये दुआ नहीं पढ़ी जाए, एक आशूब चश्म और एक नजला जुकाम और एक खारिश। इसलिए कि खारिश जब बदन में होती है तो जितना फासिद किस्म का खून है वो निकल जाता है, और आशूब चश्म जो है ये आंख के लिए बहुत नफा बख्श है। अगर आशूब चश्म को रोका जाए तो आंख अंधी होने का खतरा। इसी तरह नजला अगर न बहे तो ये बहुत ही आदमी के लिए नुकसानदेह है। तीन मर्ज को देख कर ना पढ़ा जाए, बाकी किसी मुसीबत जदा को, किसी मरीज को, किसी परेशान हाल को देखकर अगर आप ये दुआ पढ़ लें तो ना आप कभी जिंदगी भर उसी मुसीबत उस मुसीबत में मुब्तला होंगे, ना उस बीमारी में मुब्तला होंगे। अजीजाने गिरामी, अब आइए हम जरा मेडिकल के थ्योरी और उसके हालात को सामने रखते। ये मैंने एक मरतबे आगा खान यूनिवर्सिटी में एक लेक्चर दिया, और उसमें फिर हमने अपने यहां जुमे में तिब्ब नबवी के नाम से दो तकरीरें कर दी ताकि वो महफूज हो जाए। बड़े बड़े स्कॉलर थे, हमने उससे पूछा, उनवान ये था कि क्या दुआ, तावीज, दम, दुरूद ये जरिए इलाज है? वो किसी स्कॉलर को ढूंढ रहे, कोई स्कॉलर तो नहीं मिला। मैं फकीर उनके हाथ लग गया। मैंने कहा चलिए मैं तकरीर कर दूंगा जाकर। बड़ी तैयारी से मैं गया और मैंने जितने डॉक्टर थे उनसे पूछा, मैंने कहा ये बताइए आपने बड़े बड़े साइंटिस्ट ने कितने वैक्सीनेशन अभी तक आपने निकाले, टीके, चेचक का टीका आपने निकाला, भाई बहुत बड़ा कमाल है कि दुनिया से चेचक मफकूद हो गई, पोलियो को टीका आपने निकाला, उसका वैक्सीनेशन, दो चार और अमराज, क्या कोई ऐसा टीका है, क्या कोई ऐसा इंजेक्शन है, क्या कोई ऐसा वैक्सीनेशन है कि जिसके लगाने से वो बीमारी आदमी को जिंदगी भर ना हो? तो डॉक्टरों का ऐसा कोई टीका वैक्सीनेशन नहीं। मैंने कहा आपको मैं ऐसा वैक्सीनेशन बताता हूं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया, वो ये है कि जिस मरीज को देखकर ये दुआ पढ़ी जाए तो कभी आदमी उस मर्ज में मुब्तला हो गई नहीं। और फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का इस पर यकीन महकम था। अब आइए एक दूसरे अंदाज में, उमूमन आपने देखा कि वहाबी, देवबंदी जितने बददीन बद मजहब बगैर किसी तरद्दुद के कहते हैं मियां ये तो ज़ईफ हदीस है, ये तो कमजोर हदीस है। अब और फरमाइए,
भाई आप कोई फने हदीस के उस्ताद लगे हुए, शेखुल हदीस लगे हैं, शेखुल कुरान लगे हुए, कि जब भी कोई हदीस बयान करे तो बर्जस्ता आप कह दें यह हदीस ज़ईफ़ है, यह हदीस ज़ईफ़ है। अब सुनिए, इस पर अगर अहले कमाल उलमा अगर देखना चाहें, मुख्तसर मसला है कि हुजूर अलैहिस्सलाम के नाम पर अंगूठे चूमना कैसा है। फाजिल बरेलवी का रिसाला मुनीरुल ऐन, उसका मुतालिया फरमाइए। कमजोर हदीस, ज़ईफ़ हदीस से मुतालिक कब वो काबिल कबूल है, कई रावियों से अगर वो मरवी हो उसका दर्जा क्या है, उलमा का अमल उस पर और तकवीत जो है वो पैदा करता है बगैर, ये बहस तो आप मुनीरुल ऐन में मुलाहिज़ा फरमा। फाजिल बरेलवी का यकीन देखिए कि एक मर्तबे हज के मौके पर एक जगह ऐसी है जहां गुस्ल करने को सुन्नत कहा गया, यहां गुस्ल करना सुन्नत है। आपके साथ उलमा भी थे, आपने फरमा गुस्ल का एहतमाम किया जाए, एहतमाम किया गया गुस्ल का। किसी ने आला हजरत से कहा कि हुजूर एक तो ये कि आपको सख्त बुखार, और ये जो रिवायत है ये कवी नहीं, ये ज़ईफ रिवायत से साबित है कि यहां हुजूर अलैहिस्सलाम ने गुस्ल फरमाया और आपको सख्त बुखार भी, अगर आप परहेज करें तो हमारी नजर में बेहतर होगा। सुनिए दिल के कानों से आला हजरत फाजले बरी ने क्या जवाब दिया, फरमाया अगरचे रियायत ये रिवायत ज़ईफ है मगर अजरो सवाब की उम्मीद तो कवी है। तो अगरचे रिवायत ज़ईफ हुआ करे मगर अल्लाह से अजरो सवाब की जो है वो उम्मीद कवी रखो, तो अल्लाह तबारक व तआला अजर व सवाब अता फरमाएगा अगरचे रिवायत ज़ईफ। तो आपने देखा यकीन महकम का आलम। इसी तरह फाजले बरेली बरतानवी राज के खिलाफ फतवा देते, अंग्रेज गवर्नमेंट के खिलाफ, लोग उन्हें कहते मौलाना आप अंग्रेज की कचेरी और कोर्ट के खिलाफ फतवे देते, क्या आपको अंग्रेज से डर नहीं लगता, अंग्रेज तो वो बला कि जिसकी हुकूमत में सूरज गुरूब नहीं होता। क्या मतलब है सूरज गुरूब न होने का, कि इतनी वसत थी बरतानवी सल्तनत के कहीं तुलू है तो कहीं गुरूब है, इसलिए उमन कहा जाता। बरतानवी राज ऐसा राज था कि जिसमें सूरज गुरूब नहीं होता था, कहीं गुरूब है तो कहीं तुलू है, कहीं तुलू है तो कहीं गुरूब, और आप उससे नहीं डरते, क्या वजह से। फाजले बरेल भी ये इरशाद फरमाया करते थे कि मैं जिसकी ताइद में फतवा देता हूं वो मेरी ताइद करता। क्या मतलब, कि मैं अंग्रेज गवर्नमेंट से नहीं डरता बल्कि मैं अल्लाह और उसके रसूल के दीन की हिमायत में फतवा देता हूं तो अल्लाह और उसका रसूल मेरी हिमायत करता है। जिसका यकीन ये हो कि अल्लाह तबारक व तआला और उसका रसूल उसकी हिमायत करे तो उसे दुनियादारों से डरने की कोई जरूरत नहीं। अब आइए आप जरा गैरों की बात सुन लीजिए। अब आप एक नाविल नवीस्ता सहाफी जिसका नाम शौकत सिद्दीकी, चंद साल हुए इंतकाल कर गया, पीपल पार्टी का पहले का जो दौर था उरूज का, उसमें वो एक रिसाला निकाला करता था अल फतह, अल फतह का एडिटर था। पीपल पार्टी की हुकूमत उस जमाने में वजीर आला यहां गुलाम मुस्तफा जितोई थे। अगर आपको याद हो उस जमाने में हरम शरीफ के इमाम साहब कराची आ गए और उन्होंने ईद की नमाज पढ़ाई, लोगों ने ईद की नमाज ऐसे पढ़ी कि चूंकि वो रेडियो पाकिस्तान नशर कर रहा था तो छोटा रेडियो ले गए, जहां जिसने मुसल्ला बिछाया रेडियो सामने रखकर उसी की तकबीर सुनकर के नमाज पढ़ रही। कौम का हाल ये है। उस पर हमारे बहुत बड़े अल्लामा मुफ्ती सैयद शुजात अली कादरी साहब ने उस इमाम के पीछे नमाज पढ़ने के खिलाफ फतवा दिया, इसके पीछे नमाज नहीं हो, और ये बताया कि ये हमें मुशरिक जानते, बरेलवी सुन्नियों को मुशरिक जानते, तो जो इमाम अपने मुक्तदी को मुशरिक जाने हमें क्या जरूरत उसके पीछे नमाज पढ़ने। कोई इमाम खड़ा हो जाए और आपसे कहे अच्छा अभी सफे सब दुरुस्त फरमा लीजिए, और कह देखिए आप लोग सब मुशरिक हैं, अल्लाह अकबर, कोई नमाज पढ़े, कोई नमाज पढ़ेगा उसके, तो ये हमें मुशरिक जानते इसलिए उनके पीछे नमाज नहीं होती। यहां के नजदी वहाबी हरकत में आ गए और मुफ्ती शुजात अली कादरी साहब को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया। ये उस जमाने की बात है। शौकत सिद्दीकी ने हफ्त रोजे में दो मजमून लिखे और ये लिखा आला हज़रत फाजले बरेलवी की हिमायत में, बड़ा अच्छा, हालांकि वो सुरखा बाएं बाजू का सहाफी था, दाएं बाजू का भी नहीं, बाएं बाजू
सोच रहे क्या नष्ट किस्म का जहन, शौकत सिद्दीक उसने लिखा ये बड़ी अजीब बात है कि आजकल के दौर में हर खाता पीता आदमी वहां भी मिलेगा, और जितने गरीब हैं ये पक्के मौलाना अहमद रजा खान के मिलने में मानने वाले मिलेंगे, ठेले वाले, समोसे वाले, छोले वाले, और गरीब लोग जितने ये सब मौलाना के मानने वाले आपको मिले। फिर उसने लिखा कि उस राज बरतानवी राज में मौलाना अहमद रजा खान के खिलाफ बरतानवी हुकूमत ने वारंट गिरफ्तारी जारी किया, और मौलाना कोर्ट में नहीं गए अंग्रेज के तो वारंट जारी हुआ। शौकत सिद्दीकी कहता है कि जिस वक्त मौलाना को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस के ट्रक आए, उनके मानने वाले तमाम बरेली शरीफ की गलियों में लेट गए और पुलिस को कहा कि ये ट्रक हमारे ऊपर से गुजरेंगे, तब मौलाना की बारी आई। नतीजा ये निकला कि सब लोग जमीन पर लेट गए कि ये ट्रक हमारे ऊपर से गुजरेंगे तब मौलाना की बारी आएगी। उस बरतानवी राज को जिसमें सूरज गुरूब नहीं होता, इमाम अहमद रजा एक बोरिया नशी अल्लाह के बंदे के खिलाफ वारंट गिरफ्तारी, शौकत सिद्दीक लिखता है कि उसे वापस लेना पड़ा, अपना वारंट गिराती वापस लेना पड़ा, और आला हजरत फाजले बरेलवी को गिरफ्तार नहीं किया गया। अल्लाह अकबर। और फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह ताला, आज कल लोग कहते हैं कि साहब वो तो अंग्रेजों से मिले, अंग्रेजों के एजेंट, अरे वो अंग्रेज के इतने दुश्मन थे कि फरमाते थे कि मेरा यकीन ये है मैं कभी बरतानवी राज किसी कोर्ट में नहीं जाऊं, मैं इनकी कचहरी को अदालत ही नहीं मानता तो जाने का सवाल ही पैदा नहीं हो, ना मैं इनकी गवर्नमेंट को हुकूमत मानता तो सवाल ही पैदा नहीं होता जाने, सारे मुकदमे उनके वकील लड़ते, कभी भी फाजले बरेलवी कोर्ट और कचहरी कभी भी तशरीफ नहीं ले गए। तो आपने देखा ये यकीन महकम थे गा महले सुन्नत का, लोग कहते अंग्रेजों से मिले हुए थे, अरे अंग्रेज के वो इतने दुश्मन थे कि ये खत हमारे पास मौजूद है उसका अक्स, ये हमारे अजीज थे, एक अहमदाबाद में रहते थे बहुत बड़े आलिम दीन जिनसे आला हजरत की खतो किताबत थी, उनके पास ये नमूना मौजूद है कि फाजले बरेलवी ने एक खत उनको लिखा तो खत में जो कार्ड होता है उसको उल्टा करके लिखा। उस जमाने में हिंदुस्तान में बरतानवी दौर में जितने लिफाफे एरोग्राम जॉर्ज पंजुम का फोटो होता, जॉर्ज पंजुम की फोटो को उल्टा करते, खोपड़ी नीचे करते और ऊपर जिसके यहां खत जाता उसका पता लिखते और फरमाते तुम्हारे जॉर्ज पंजुम को मैंने उल्टा कर दिया। जब ये खत जाता डाकिया जब खत पढ़ता पहले तो सीधा करता जॉर्ज पंजुम को, फिर देखता कि पता उल्टा लिखा हुआ तो जॉर्ज पंजुम के खोपड़ी नीचे करके फिर पता पड़ता, फिर उसके बाद जनाब साहिब खाना को खत मिलता और फाजले बरेलवी कहते मैंने तुम्हारे जॉर्ज पंजुम को उल्टा कर दिया। अजीजान गिरामी, तो आपने गौर फरमाया इतने बड़े बरतानवी राज से नहीं डरे, और उसके बाद जो कुव्वतें उस वक्त अहले सुन्नत के खिलाफ थी उन सब का डटकर मुकाबला किया और दिन दिन से कलम संभाला और ललकार कर कहा कि किल की रजा है खंजरे हुखा बरकदार, अब आदा से कह दो खैर मनाए नशर करें। 1000 से जायद कुतुब इमाम अहले सुन्नत तसनी फरमाई, उनमें एक किताब फतावा रजविया जो 12 जिल्दों पर मुश्तमिल, कहा गया कि इसकी 12वीं जिल्द कहीं गायब हो गई, शायद कचेरी में या कोर्ट में गई थी कुछ मसले के बाद वापस नहीं, या किसी ने सरका कल। 11 जिल्दों पर मुश्तमिल आज आप देखिए फतावा रजविया तो 30 जिल्दों पर मुश्तमिल है, 2 जिल्दें तो खाली फेहरिस्त की उसमें मौजूद कि फाजले बरेलवी ने किन किन मसाइल को छुआ और क्या क्या मसला इसमें बयान किया। और दीगर कुतुब फाजले बरेलवी के तो आधे से बहुत ही कम छपी, आधे से ज्यादा कुतुब तो अभी तक छप नहीं पाई, इसलिए मैं कह रहा था इस गुज़िश्ता सदी के मुजद्दिद भी वही हैं, इस सदी के मुजद्दिद भी वही हैं और आइंदा आने वाली सदी के मुजद्दिद भी आला हजरत फाजले बरेलवी। और आखिर में यह बात मैं कहूं कि लफ्ज मुजद्दिद लोगों को इतना पसंद आया कि कई मुजद्दिद हो गए। आप देखिए कम से कम 5-6 को तो हम जानते हैं जिनको लोग आज मुजद्दिद कहने लग गए। लीजिए साहब एक खेल बनकर रह गया, मैं खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस लंदन गया, एक साहब मुझे मिले, उन्होंने बड़ा अजीब और गरीब मुझे दिया, वो एक अल्लामा थे मौलाना मैं नाम नहीं लेता, उन्होंने अपने वालिद का फोटो छाप कर उसको लिखा 20वीं ईस्वी का मुजद्दिद। क्या समझे आप, कुछ मुजद्दिद आ रहे हैं हिजरी के हिसाब और कुछ मुजद्दिद आ रहे हैं ईस्वी के हिसाब, इसलिए कि पब्लिक बढ़ गई
पहले पब्लिक कम थी, मुसलमानों की तादाद कम थी, तो मुझे जब एक या दो आते तो आप एक एक सदी में चार चार पांच पांच आने लग गए। ये लफ्ज़े मुजद्दिद साथ एक छत्ता और तमस्कुर हो रहा है। अजीजाने गिरामी, खूब याद रखिए कि फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह ताला ने का इल्म देखकर कोई उनका हम बल्ला न अब है, और कुदरत की आदत के मुताबिक अगर देखा जाए आइंदा भी हमें कोई नजर नहीं आता। इसीलिए मैं इस शेर पर अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूं कि आला हजरत फाजले बरेलवी को मिर्जा अब्दुल शकूर बेग साहब ने इन लफ्जों में खराज तहसीन पेश किया, मैं उसी पर ततिमा करता हूं ताकि जलसे की कार्रवाई आगे चले। अहमद रजा का ताजा गुलिस्तां है आज भी, खुर्शीद इल्म उनका दरख्शां है आज भी, खिदमत कुरान पाक की वो लाजवाब की, राजी रजा से साहिब कुरान है आज भी। तुम क्या गए कि मैं, तुम क्या गए कि रौनक महफिल चली गई, शेरो अदब की जुल्फ परेशान है आज भी, सब उनसे जलने वालों के गुल हो गए चरा, मगर अहमद रजा की शम्मा फिरोजा है आज भी। वमा अलैना इल्ला बला। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, ये थे पीरे तरीकत, रहबरे शरीयत, मुबल्लिग इस्लाम हजरत अल्लामा मौलाना क़िबला सैयद शाह तुराबुल हक़ क़ादरी साहब दामत बरकातुहुल आलिया, जो अपने मवाइज़ हसना से हम तमाम को मुस्तफीज फरमा रहे थे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला क़िबला शाह साहब की उम्र में बरकतें अता फरमाए और इनका साया हम तमामी अहले सुन्नत पर तादेर कायम व दायम फरमाएं।